करंटली मुझे काफ़ी कोल्ड हो रहा है, तो एक अंकल ने मुझे सजेस्ट किया कि आप कुछ ऐसा कर सकते हो जहाँ से जो हैवीनेस और ये हो जाता है ना कि आपका यहाँ पे ये बंद सा हो जाता है, ब्लॉकेज सा हो जाता है, तो बहुत ज़्यादा सांस लेने में बहुत परेशानी होती है। तो मैंने ट्राई करा और मुझे बहुत रिलैक्स मिला। सो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। देखो करना क्या है, जब आपको हैवीनेस और ये हो ना बहुत ज़्यादा वायरल पानी से ये सब, तो ना आप ऐसे करना है यहाँ पे ऐसे, फिर ये कुछ पॉइंट्स बना लेना, कुछ यहाँ पे, ठीक है, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, यहाँ पे, और जो टीका लगाते हैं ना यहाँ पे। और आप देखोगे कि 2 मिनट करीबन करके आपको इतना रिलैक्स मिलेगा, आपको लगेगा वाह, मतलब हर चीज़ ऐसे लगेगी क्लीनिंग। नहीं तो इतना हैवीनेस और सांस लेने में परेशानी होती है ना कि जिससे होता है बस वही जाने। तो आप प्लीज़ ट्राई कर सकते हो, और अगर आपको आराम मिले तो प्लीज़ टू कमेंट।